हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो बच्चों, इस क्लास में हम करेंगे अपना फोर्थ चैप्टर जो कि है एनिमल्स आर यूजफुल। ठीक है। सम एनिमल्स हेल्प अस कैरी हैवी लोड्स। बच्चों, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कि हमें भारी सामान को उठाने में हेल्प करते हैं। तो यहाँ पे बच्चों फर्स्ट एक्सरसाइज है जिसमें आपको आइडेंटिफाई करना है और करेक्ट लेटर को लिखना है हर बॉक्स में। बच्चों, हम ये हेल्प बॉक्स की हेल्प भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है आपके पास ये इमेज में आपका बुलक बना है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे डी। ठीक है। नेक्स्ट में आपका है हॉर्स, तो यहाँ आप लिख दोगे ए। ठीक है। नेक्स्ट में है बच्चों आपका डोंकी, तो यहाँ आप लिखोगे ई। नेक्स्ट देखिए बच्चों एलिफेंट है, तो यहाँ आप लिख दीजिए सी। और फिफ्थ में है बच्चों कैमल, इधर आप लिख दो बच्चों बी। ठीक है। अब बच्चों नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिए, फिल इन द ब्लैंक्स विद द हेल्प ऑफ हेल्प बॉक्स। तो यहाँ पे बच्चों आपको इन ब्लैंक्स को फिल करना है। पहला देखिए बच्चों, द एलिफेंट ऑल्सो गिव्स अस। बच्चों यहाँ पे आ जाएगा आपका आइवरी, तो यहाँ आप लिख देंगे आइवरी। ठीक है। द बुलक्स आर यूज फॉर प्लोइंग फील्ड्स, यहाँ पे लिख दीजिए आप फील्ड्स। नेक्स्ट देखिए, डैश इज अ फार्म एनिमल दैट गिव्स पोक। तो बच्चों ऐसा कौन सा एनिमल है जो कि हमें पोक देता है, ठीक है, और वो फार्म एनिमल है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे पिग। नेक्स्ट देखिए, अ डैश हेल्प्स अस टू ट्रैवल इन डेजर्ट्स, तो यहाँ पे आ जाएगा कैमल। नेक्स्ट देखिए, अ डॉग गार्ड्स आवर हाउसेज एंड फार्म्स, तो यहाँ पे लिख देंगे आप फार्म्स। ठीक है। यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज खत्म होती है। अब यहाँ पे एक फैक्ट है, हस्कीज आर डॉग्स दैट लिव्स इन प्लेसेस वेयर इट स्नोज अ लॉट। बच्चों हस्कीज जो है वो एक डॉग की ब्रीड है जो कि स्नो में रहना पसंद करती है। ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है। अब मैं आपको आपकी नेक्स्ट क्लास में मिलूंगी। टिल देन कीप लर्निंग, टेक केयर।